नमस्कार साथियों, अगर आपको सूखी खांसी, काली खांसी, बलगम वाली खांसी, कुकर खांसी या फिर ठसके वाली कैसी भी खांसी हो जाती है तो आंतों में ऐंठन पैदा कर देती है। यह केवल खांसने वाले को ही नहीं बल्कि आसपास रहने वाले लोगों को भी परेशान कर देती है। यदि खांसी 2 हफ्ते से ज्यादा रह जाए तो टीबी जैसी खतरनाक बीमारी भी पैदा कर सकती है। इसलिए समय रहते खांसी का इलाज जरूरी हो जाता है। साथियों, आज मैं आपको हर प्रकार की खांसी को जड़ से खत्म करने वाला ऐसा घरेलू उपाय बताऊंगा जिसके प्रयोग करने से रातों रात आपकी खांसी गायब हो जाएगी। सबसे पहले आपको 4 काली मिर्च, 2 लौंग अच्छी तरह से बारीक कूट लेनी है। वह 2 चुटकी सौंठ पाउडर लेकर इसमें मिलाना है। इन तीनों औषधियों में एंटी फंगल व एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं जो शरीर को गर्म रखने व बलगम हटाने का काम करते हैं और शरीर में फैले इन्फेक्शन और विषैले पदार्थों को बाहर करने का काम करते हैं। इसलिए खांसी के लिए यह चूर्ण अंग्रेजी दवाओं से कहीं अधिक असरदार साबित होता है। बहुत से लोग खांसी में अंग्रेजी दवाएं लेते हैं जिससे नींद आने लगती है, जो एक प्रकार का नशा ही है। बहुत से कफ सिरप इसी वजह से बैन हो चुके हैं। ऊपर बताया गया काली मिर्च, लौंग व सौंठ का चूर्ण लेकर 1 चम्मच शहद में मिलाकर रात को सोने से पहले धीरे धीरे चाट कर सेवन करना है। ध्यान रहे, इसे सेवन करने के बाद में कुछ भी न खाएं पिए। आप देखेंगे सुबह उठने पर आपकी खांसी गायब मिलेगी और आप चैन की सांस लेंगे तथा आपके साथी आश्चर्यचकित होकर इसका राज पूछने लगेंगे। यह चूर्ण मात्रा एक आदमी के लिए एक बार प्रयोग करने के लिए है। वह बच्चों से लेकर बूढ़ों तक हर वर्ग के लोग इस खांसी रोधक चूर्ण को ले सकते हैं। खांसी के लिए आप इस चूर्ण को आज ही प्रयोग करके देखें, आपको 100% शर्तिया लाभ होगा। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताएं। वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें। हमारे आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले मिले, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे साथ जुड़ने के लिए आप सबका धन्यवाद। जय हिंद, जय आयुर्वेद।